भारत में एक ऐसा मंदिर है जहां भगवान विष्णु इंसान नहीं बल्कि कछुए के रूप में पूजे जाते हैं और कहा जाता है कि यहां भगवान को एक राजा के पाप मिटाने के लिए धरती फाड़कर प्रकट होना पड़ा था। यह रहस्यमयी कथा प्राचीन राजा श्वेत चक्रवर्ती की मानी जाती है। एक दिन उनकी पत्नी रानी विष्णुप्रिया पवित्र वमधारा नदी के किनारे बैठकर भगवान विष्णु की गहरी तपस्या कर रही थी। चारों ओर गहरी शांति थी, नदी का जल धीरे धीरे बह रहा था और रानी पूरे श्रद्धा भाव से भगवान का ध्यान कर रही थी। उसी समय राजा वहां पहुंचे। कहा जाता है कि उस क्षण वे अहंकार और वासना में अंधे हो चुके थे और उन्होंने रानी की तपस्या भंग करने की कोशिश की। रानी ने विनती करते हुए कहा, महाराज, यह भगवान की आराधना का समय है, कृपया मेरी तपस्या भंग मत कीजिए। लेकिन उस समय राजा ने मर्यादा की सारी सीमाएं पार कर दी। जैसे ही राजा ने रानी को छूने की कोशिश की, अचानक वमधारा नदी का शांत जल विकराल रूप लेने लगा। पानी की एक विशाल लहर उठी और राजा को उठाकर दूर चट्टानों पर पटक दिया। जब राजा किसी तरह पानी से बाहर निकले तो उनका पूरा शरीर भयानक घावों और फोड़ों से भर चुका था। उसी क्षण उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। उनका अहंकार टूट चुका था और उनका मन गहरे पछतावे से भर गया। वहीं नदी किनारे बैठकर उन्होंने सच्चे मन से भगवान विष्णु की कठोर तपस्या शुरू कर दी। दिन बीतते गए, राजा का शरीर दर्द से तड़प रहा था, लेकिन उनका मन अब सिर्फ क्षमा मांग रहा था। कहा जाता है कि उनकी सच्ची भक्ति और पश्चाताप देखकर भगवान विष्णु प्रसन्न हो गए। तभी अचानक वहां एक दिव्य प्रकाश प्रकट हुआ और भगवान विष्णु एक विशाल कछुए के रूप में प्रकट हुए। उन्होंने अपने सुदर्शन चक्र से धरती पर प्रहार किया और वहीं एक पवित्र तालाब प्रकट हुआ, जिसे आज श्वेत पुष्करणी कहा जाता है। जब राजा ने उस पवित्र जल में स्नान किया तो चमत्कार हो गया। उनका घायल शरीर फिर से पहले जैसा स्वस्थ और तेजस्वी हो गया। राजा की विनती पर भगवान विष्णु वहीं कछुए के आकार की स्वयंभू शिला के रूप में विराजमान हो गए। आज वही पवित्र स्थान श्री कुर्मनाथ स्वामी मंदिर श्रीकाकुलम, आंध्र प्रदेश, भारत में स्थित है। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि मंदिर परिसर में आज भी सैकड़ों असली कछुए घूमते हुए देखे जाते हैं। अगर आप भी भगवान विष्णु के इस दुर्लभ अवतार में आस्था रखते हैं तो कमेंट में जरूर लिखें, जय कुर्मनाथ।